भयभीत साउंड मैंने किसी बुझीपारे हठात 10टा बेले मु घर बाहर मो दुकान को जी रेडी होची हठात सीढ़ी पाखे गला गोटे एत जोर आवाज है जे कि मो घरटा एकदम पूरा थरी उठिला एवं मो पाखे गोटे पशुरे भी बंधा होता सी तार छानिया तो दौड़ी घर को पलैगला गला तापर मुझे भाविली कौन गाड़ी टायर फाटिला कि कौन तो मत कहीं भारी माने नर्भस लगिला हेटु मो पाखे दौड़ी दौड़ी के आसी जन को पचारा से कहला हाँ काली भी से भाया आवाज होता आउरी तापर घरे मत कहले जे हाँ 3-4 दिन तले से भाया गोटे बारंबार आवाज होची ये अवस्था किंतु ये तो माने भारी भयानक गोटे शब्दटा है तापर देखिली पाखे जन को पचारि से कहला कि हाँ मोर भी घरे ये अवस्था है समस्त भयभीत होकर बाहर को चली आसिले तेणु ये हेले आम मैंने केमती कौन रही हाँ नेचुराली विपद रोची मोर नर्भसनेस बहुत जोर बढ़ीगला एज है आज्ञा से तो नेचुराली तो डर भी लगे जो भाई भाव गरम हो नर्भ एमती तो झाड़ तो जो कष्ट हो रात निद ठीक ना सब मैंने नर्भस भाया लगुच जो शब्दटा मैंने गोटे मैं कौन आप कहीहबनी से शब्दर येटा मो घरटा पूरा थरी उठिला। आज ठीक 10टा समय दूर गोटे आवाज आसला जो ब्रिज ऊपर कौन गाड़ी फाड़ी पड़गला मुझे समय परिवार किणुए काली भी से होता बालेश्वर भी आज सोर है यहाँ हुए तो भावचु से ब्लास्टिंग फ्लास्टिंग हो कि चांदीपुर ITR ये टेस्ट रेंज होती जोर आवाज हो मैंने थरमर है दुकान मानक सब थाकर जिनस सब खसीगला जहाँफल लोक गुड़ा बहुत हईराण चाह पीता लोक दुकान सब उठी आसिले आईया बारंबार है प्रशासन किसी निघा रखुना ठीक 10टा समय एत जोर साउंड है जे माने दुकान सब माने थरी उठला शोकेस सब थरी उठला एवं आम भय भितर शोकेस बाहरिक आम बाहर को पलि तापर किछ समय पर जो रैक गुड़ा जो थरुला माल गुड़ा जो पड़ी आम उठेकी रखिलु बहुत प्रचंड भाव में गोटे शब्द है भयभीत लोक मैंने हो गले डरी किसी लोक चाह पीउले चाह दुकान उठिकी माने धाइबा लगिले कौन शब्द भावुं आम भावुचे कौन क्षेपणास्त्र परीक्षा कराऊँच तार प्रभाव में से बम ब्लास्ट होती आम भावुचे आम तो कहीपर ना आम यह भावु जेहेतु स्वर चांदीपुर पाख तेणु से प्रकार परीक्षामूलक भाव टेस्ट करटा भी होता है कौ कारण ITR जो कराऊ टेस्ट कराऊ से टेस्ट फल यहाँ गोटे प्रखंड शब्द एत जोर है जे आम भयभीत हो दुकान बाहरी गलु।